दोस्तों आज फिर से एक कार की चोरी हो गई। तो सभी पुलिस रास्ते में चेकिंग कर रहा है, क्योंकि पुलिस को पता चला है इसी रास्ता से चोरी की गई कार आ रहा है। इसलिए बैरियर भी बहुत ज्यादा लगाया है। क्या पुलिस चोरी की गई कार पकड़ पाएगा? उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख। बाप रे, पुलिस ने तो चोरी की गई गाड़ी को तो आसानी से पकड़ लिया।